इतना क्लोज मार्जिन में आके 99.69 पे योर डेड, मैं तो बात भी नहीं कर पा रहा हूँ. सो यू नो आई एम रियली हैप्पी. दे आर वेरी डिटेल्ड द ऑफलाइन क्लासेस, गूगल ड्राइव क्लासेस पर्टिकुलरली. तो वो ऑनलाइन क्लास और ऑफलाइन क्लास क्या फर्क है? सर दिल्ली वाली क्लासेस आर एक्सट्रीमली डिटेल्ड सर, एक्सट्रीमली डिटेल्ड. यू रिमेंबर हाउ लॉस्ट आई वाज 6 मंथ्स अगो? आई वाज ऑलमोस्ट The India's most trusted brand of the year awards 2024 with the first award category, which is best UGC NET JRF English coaching in Delhi by Vineet Pandey. It goes to Professor Vineet Pandey. Congratulations, congratulations. You know, this is the first interview that I'm doing from my native place. Normally, I don't do these things once I'm home. But you know, the results, it just announced. And when I was going through your chat, I felt like, oh, I didn't even respond. It's my bad. Main to baat bhi nahi kar pa raha hu. I just wanted to get through to you, sir. I just wanted to thank you, like, wholeheartedly. You remember how lost I was 6 months ago? I was almost... so disturbed, sir. I'm giving the attempts again and again. I gave the exam 2 times before, and finally I cracked it because of you. I didn't just crack it, sir. I scored 99.69 percentile, and I didn't expect that. I was you thinking missed JRF by some there. Point percentiles. Yes, sir. Yes, sir. I must tell you that this is something that really pinches. If it's a big gap, it's okay. इतना क्लोज मार्जिन में आके 99.69 पे यू आर देयर सर, इतना भी एक्सपेक्टेड नहीं था सर, लग रहा था निकल जाए बस. बट सर आपकी क्लासेस इतनी डिटेल्ड होती थी ना सर, यू आर इन गूगल ड्राइव. यस सर सर दिल्ली वाली क्लासेस आर एक्सट्रीमली डिटेल्ड सर, एक्सट्रीमली डिटेल्ड. अच्छा, आपने ऑनलाइन क्लासेस के जैसे कुछ यूट्यूब सैंपल्स देखे होंगे, हम लोग कई बार यूट्यूब पे डालते हैं, तो वो ऑनलाइन क्लास और ऑफलाइन क्लास क्या फर्क है जो गूगल ड्राइव में मिलता है? सर ऑनलाइन क्लासेस आर वेरी टू द पॉइंट first of all, and they are very fast also, and you don't get much, I feel like you don't get much out of it. But the Google Drive class, or particularly the offline Delhi class, sir, they are so detailed. Plus there is that personal touch, sir, the motivational talks, the rapid fire, and even in the middle of the class you used to ask questions, sir. You used to challenge us, and I used to pause the video and I used to think, oh my god, I'm not able to answer. So particularly that personal touch, sir, and they are very detailed, sir, I have to say. They are very detailed. The offline classes, Google Drive classes particularly, very detailed. That was the reason, Kuhu, I must tell you, man, initially na emotional grounds pe, I didn't want to make my offline classes public, seriously. But ye COVID ke baad, it's all online. And then, you know, I also became the part of online, started understanding that not everybody can come to Delhi. पहले मेरा ये ईगो इशू होता था कि मैं ऑफलाइन तो वही जो है जो मतलब इट्स लाइक कि जो समुद्र में बहुत आगे जाएगा उसी को मोती मिलना चाहिए. तो मैं और मुझे पता था आई एम नॉट एबल टू डू दैट जस्टिस. जो मैं ऑफलाइन में पढ़ाता हूँ ना वो मैं ऑनलाइन में नहीं कर पाता, क्योंकि ऑनलाइन में यू आर लुकिंग एट द कैमरा, ऑफलाइन द स्टूडेंट, उनके चेहरे देख रहा होता हूँ. समटाइम्स दे लाइक टू मी, समटाइम्स दे लाइक हाँ हाँ सर आ गया, बट आई रीड द फेस. मुझे पता नहीं है इसको, सो आई विल लाइक अच्छा यू टेल मी, अच्छा यू टेल मी, देन आई विल एक्सप्लेन अगेन, देन ऑल दोस फनी थिंग्स. सो यू नो आई एम रियली हैप्पी. Because and so about those doubts also, I mean, even if I was sitting thousands of kilometers apart from you, away from you, and then also I used to have any doubt during the my sessions, I used to raise it with your team, and they were so proactive. Once I texted them at 3 a.m. ki 3 a.m. class hogi ki nahi, and I got a response ki no sir is not here today, and I was so surprised that there is so much of, you know, proactive, your team is so proactive, so that is also there. Three of my assistants, one is actually targeting UPSC and two are already NET qualified. So they are learning how to teach, they are preparing for PhD. So wo log kya hai, wo log mere har lecture ko as a student bhi sunte hain, plus they help everybody. Yes, sir. They are very helping, sir. All of my doubts got cleared and everything. By you also, sir. I used to text question and they used to get me answers from you.
So I was so far up away, but I was totally satisfied with everything. And sir, I'm so happy because of this Google Drive class, sir. Because for married people like me, it's not easy to stay away from home after marriage. Before marriage, you can go anywhere to study, but not now. So that was I when I saw that you're doing that, and I talked to you. I was like, oh, this is the opportunity I should jump on, तो वर यू and लाइक स्केप्टिकल बिफोर ज्वाइनिंग द गूगल ड्राइव कि क्या होगा, नॉर्मल क्लास होगी और कैसा लगेगा? I was not skeptical, sir. I a bit, but I got obviously you talked to me. Plus, there were many good reviews from many people who took offline classes from you. So their reviews were, they told me like, don't think even think about it. Just go for it. You will be able to clear it this time. How And does it how does it feel to have 99.69? मतलब यू नो किसी को बोलो बताओ 99.69. आई वाज टेलिंग माय फादर, क्योंकि मैं घर आ गया हूँ तो आई जस्ट केम बाय 3 o'clock. सो पापा कीप्स ऑन आस्किंग, मम्मा कीप्स ऑन आस्किंग. मम्मी बोलती है तेरा रिजल्ट अच्छा है बेटा, काम ठीक चल रहा है. तो मैंने कहा पापा बच्चों के बड़े अच्छे रिजल्ट आए. देयर लाइक अच्छा क्या स्कोर है? मैंने कहा पापा एवरीबॉडी इज 98, 99, 99, 99. There is 99.99, 99.94, then 99.08, then you are 99.69. And I must tell you, आप घर बैठ के इतना दूर से, so you are scoring this much. Imagine if you were there in offline class face to face. Because offline वाले तो मेरी क्लास खत्म होते ही साथ साथ आते कॉपी लेके. ये लगता था सर, ये लगता था. आई ऑलवेज विश कि वहां पे रह के कर पाती. एंड आई वाज इवन इन दिल्ली बिफोर, बट आई कुडंट डू इट सर. कोविड ओविड का टाइम था एंड ऑल, सो Don't worry, but आई we are मिस. going to hit it because you know what we have decided. All our students, like you and others who are qualified NET second category, उनको JRF attempt करवाएंगे क्योंकि जनवरी में एग्जाम है. तो जनवरी में एग्जाम है तो लेट्स फोकस. तो अभी आपको ना मैं एज अ मेंटर भी टारगेट करूंगा अलग से, कि एज अ मेंटर होता है ना एक एक बच्चे से बात करना, तुम्हारा क्या चल रहा है, क्या प्रिपरेशन लेवल है. क्योंकि इफ यू क्रैक JRF, इट इज एक्चुअली नीडेड राइट नाउ. फाइनेंशियली बहुत हेल्प हो जाएगी, फोर्टी यस फोर सर, थाउजेंड पर मंथ हो जाएगा. सो यू नो द ऑल फॉर योर PhD, ऑल दोज कॉस्टली स्टफ, वो आप अपने सैलरी से निकाल, अपने सही जो स्कॉलरशिप से निकाल लोगे. अभी दे आर गिविंग गुड अमाउंट. पहले तो बीच में थोड़ा इतना अच्छा नहीं था, 21-22 था, सर, बट इट हैज इंक्रीज्ड वे टू मच. यस सर, नाउ इट्स 44,000 इज रियली गुड. प्लस अभी हमारा जो इंटरनेशनल हमने कॉन्फ्रेंस की थी, उसके बाद वी आर डीलिंग विद कल्चर स्टडीज, पोस्ट ह्यूमनिज्म, साइबॉर्ग फेमिनिज्म एंड डिजिटल ह्यूमैनिटीज. तो जैसे ही जनवरी में JRF क्रैक होता है ना, PhD में साथ साथ चलो. I'm actually planning to have my own circle, our scholars and the all the you know kind of new group. कोई साइबॉक पे कर रहा है, कोई That जेनो फेमिनिज्म कर रहा है, एंड दे आर द पीपल डीलिंग विद द लेटेस्ट कॉन्सेप्ट. हम इस very पर डील कर रहे हैं. beneficial, sir. That will be very beneficial for people like आई विल me. शेयर सैम्पल पेपर्स एंड अदर थिंग्स ताकि आप उस पर काम कर सको. तो पहले हम जनवरी को हिट करेंगे. सो माई सजेशन विल बी देयर. अभी इस दिवाली को तो इंजॉय करो बिकॉज यू हैव यू नो एस्टैब्लिश योर सेल्फ. एक चीज तो क्लियर होगी कि आप नेट कोई नहीं छीन सकते, थैंक राइट? यू तो पहले तो इस सर. दिवाली को अच्छे से एंजॉय करो, उसके बाद गेट बैक टू सेम रूटीन एंड देन लेट्स टारगेट द जनवरी मंथ. क्योंकि आपने इतना स्कोर किया ना, इट्स वेरी स्मॉल मार्जिन, तो अब हम इससे और ऊपर जाएंगे. यस आपके सर, पेपर वन पे हाउ इज योर डेफिनेटली पेपर वन एक्सपीरियंस आशु सर एंड अदर टीचर्स? सर. सर ग्रेट सर, सर पेपर वन पेपर टू बोथ ग्रेट. एंड सर पेपर वन की भी क्लासेस इतनी लंबी होती थी सर, लाइक एवरी आई रिमेम्बर सर, दो दो ढाई ढाई घंटे की क्लास. एंड मुझे लगता था इतना क्या है पढ़ने में. एंड सर फाइनली माई स्कोर वॉज 37 और 38 इन पेपर वन. पेपर वन में सो 37-38 का स्कोर है, ग्रेट. यस सर, सर द क्लासेस वर वेरी डिटेल्ड सर, वेरी डिटेल्ड. सो तो पूरे दिन कैसे मैनेज करते थे, लाइव क्लासेस वगैरह में, कि मतलब सुबह से चल रही है या एक बार रिकॉर्ड होकर अपलोड हो जाए तब? सर मतलब वही है सर, देर इज अ बेनिफिट ऑफ गूगल ड्राइव कि आप जब मन चाहे कर सकते हैं. सर मैं आपका एक बार पहले लेक्चर देखती थी, फिर दोबारा भी देखती थी. एंड आई यूज टू मेक नोट्स. मतलब सर दिस इज द बेनिफिट दैट यू हैव. You know, यस sometimes सर, people say that offline people have more benefit. No, offline नो में सर, if you missed it and you don't यस have सर, Google Drive access, तो वो लेक्चर दोबारा रिपीट नहीं होगा. All you can do is you can ask for some crux. But in offline, in Google Drive, you can watch it 3 times. यस आई हैव डन दैट सर. मैंने आपके वीडियोस दो दो तीन तीन बार देखे, और वो रैपिड फायर सेशन भी मैं दोबारा देखती थी. ऐसा नहीं कि मैं स्किप करती थी सर. वो जो एक मेंटल कैपेसिटी डेवलप करता है ना, एट दैट पॉइंट आपसे क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आपको डेट्स याद नहीं होती थी, प्लस एकदम से आप किसी भी टॉपिक से रैंडमली पूछते थे. इट वॉज नॉट ऑलवेज रिलेटेड टू दैट टॉपिक. वो चैलेंज सर बहुत प्रिपेयर किया. एंड दैट उस माइंडसेट से मैं नेक्स्ट दिन आती थी कि आज से रैपिड फायर पूछेंगे तो मैं तो आंसर करूंगी. मैं तो आप बोल रहे हैं, आप लाइव नहीं है और मैं यहाँ पे आंसर कर रही हूँ. आई यूज टू बी हैप्पी कि नहीं कर पा रही हूँ.
सो वो है सर, ऑफलाइन में डेफिनेटली सर बेनिफिट ज्यादा है सर, बार बार देख सकते हैं, कभी भी देख सकते हैं, पॉज कर सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं बीच में, सो डेफिनेटली सर वो तो है। नॉर्मली कितने आवर्स पढ़े होंगे आप, क्योंकि बच्चे ना बच्चे ये सुनना चाहते हैं टॉपर्स से कि आप कितने घंटे पढ़ते थे। 8 से 10 घंटे सर। सर मैं रात भर नहीं सोती थी सर, मैं सर आई एम मैरिड ऑल्सो, तो आप मुझे काम देखिए, आप बोल रहे हैं आप रात भर नहीं सोते थे, लेट मी जस्ट गेट कंफर्टेबल विद माय क्वेश्चन। सो आप रात भर नहीं सोते थे और आपने बोला 8 से 10 घंटे पढ़ते, यस सर। और जस्ट अराउंड एग्जाम टाइम, एग्जाम के जब आसपास आ गए तब सर तब तो पूरा दिन पूरा मेरे हाथ में, दिन। पूरे दिन बुक्स रहती थी। बाकी नॉर्मल डेज में सर क्लास के अलावा बता रही हूँ सर, मैं क्लासेस करने के बाद सर रिवाइज करती थी, PYQ सॉल्व करती थी, और रिवीजन ही सर मैं इतने बार मैंने मैंने किया है, आई डोंट रिमेम्बर मैंने कितने बार रिवीजन किया। आई डोंट हैव अ, मुझे ये भी याद है कि आपने कौन सा बताया, मैंने उसको किस पेज में लिखा है, आपने हिंदी में क्या स्टोरी बताई थी उससे रिलेटेड, वो भी हिंदी में साइड में मैंने जॉट डाउन किया है सर। सो आई रिमेम्बर सर, दोपहर में तो मैं क्लास वगैरह करती थी शाम तक, फिर 8 से 10, 8 से 11 मैं पढ़ती थी, और फिर सर रात को मैं 12 बजे से लेकर सुबह 5 बजे तक कॉन्स्टेंटली पढ़ती थी, और फिर 6 बजे, 5:30, 6 बजे सोने जाती थी, एंड आई यूज टू वेक अप एट 11 और 10, थोड़ा लेट माय उठती थी। गॉड, बिकॉज यू नो कहू कुछ बचा ही नहीं है इसमें, यू हैव गिवन एवरीथिंग, यू नो दिस इज लाइक अ फाइट, आपने इसको जंग बना दी थी कि करना ही है। सर 3 बार फेल होने का दुख था सर, बहुत दुख था, 3 बार फेल सबको होने, आपने दो बार एक साथ फेल निचोड़ के एनर्जी बना होने। दी। आप ही तो बोलते थे सर जंग है, जंग है, रिमेम्बर योर मोटिवेशनल टॉक्स, प्लस आप अपना खुद का एक्सपीरियंस शेयर करते थे, द वे यू शेयर कि आई टोल्ड माई फादर बिफोर द एग्जाम कि पापा पता नहीं मैं पास होगा कि नहीं, बट मैंने बहुत मेहनत पढ़ाई बहुत की है। की है, मेहनत बहुत की है, और मैं रो गया था बोलते हुए। यस, वो दिमाग में रह गया था सर कि वो बोलने के लिए भी बहुत कॉन्फिडेंस चाहिए कि हमने मेहनत की है, क्योंकि हमको पता होता है कि हमने मेहनत की है कि नहीं की है, सो वो सब दिमाग में रह जाता था सर। सो इट वॉज एन इमोशनल जर्नी फॉर मी विथ यू, एंड यू मोटिवेटेड मी आई ऑल्सो गॉट अ बिट बियॉन्ड इमोशनल थोड़ा सा, पापा से उनके स्कूल। पास बैठे। बट आई एम रियली रियली वेरी हैप्पी कुहू। एंड सो वेर आर यू फ्रॉम एक्चुअली, कहाँ से हैं आप? सर एक्चुअली मैं छत्तीसगढ़ से हूँ सर, बट आफ्टर मैरिज आई एम लिविंग इन सूरत विद माई हस्बैंड सर। अच्छा, आप गुजरात सूरत में हैं, यस सर, सो आप एक अलग जगह पर रह रहे हैं, देन टेकिंग केयर ऑफ फैमिली लाइफ, और उसमें भी आप कह रहे हैं कि मैंने और या तो 10-12 घंटे या पूरे दिन पढ़ा है। माय हस्बैंड इज वेरी सपोर्टिव, दैट्स व्हाई। बिग हैंड्स फॉर योर हस्बैंड ऑल्सो भी, ये तो मानना पड़ेगा, क्योंकि अगर आफ्टर मैरिज एक लड़की एग्जाम निकाल दे रही है ना 10-10 घंटे पढ़ के, तो ये तो मानना ही पड़ेगा कि देर हस्बैंड इज वेरी मच अंडरस्टैंडिंग। वेरी मच सर, यस सर, कन्वे माई रिगार्ड्स टू हिम ऑल्सो, थैंक कन्वे माई रिगार्ड्स, बिकॉज बहुत सारे यू सर, यू नो आई विल प्रे फॉर ऑल द गर्ल्स कि वो इस तरह के उनको हस्बैंड मिले जो उनको सपोर्ट करे। अच्छा, एक चीज मैं और थैंक पूछना चाहूंगा, जैसे यस सर, सारी उन्होंने बातचीत प्रिपरेशन की है, तो नाउ यू हैव वर्कड हार्ड, यू हैव टेस्टेड फेलियर, यू हैव टेस्टेड सक्सेस, तो व्हाट डू यू सजेस्ट फॉर एस्पायरेंट्स, जो नए बच्चे हमारी तैयारी करेंगे, नए लोग सीख करना चाहेंगे, क्या सजेशन देना चाहोगे, आपका अपना एक्सपीरियंस क्या हो? सर सिंपल सजेशन यही रहेगा कि फर्स्ट ऑफ ऑल नेट को लाइटली तो नहीं लेना है, ये तो बिल्कुल नहीं सोचना है कि हम शॉपिंग भी कर लेंगे, सोशल मीडिया भी चला लेंगे, फैमिली को भी टाइम दे देंगे, फिर कर सकते हैं, इट इज डेफिनेटली अ सेक्रीफाइस। सो आई फर्स्ट सजेशन इज डोंट टेक नेट लाइटली, बिकॉज इट इज डिफिकल्ट, यू हैव टू मेमोराइज अ लॉट ऑफ थिंग्स, और सेकेंडली सर मतलब फॉर मी आई मतलब ये लोग सर खुद से भी प्रिपेयर करते हैं एंड ऑल, बट मैं बोलूंगी कि गाइडेंस लेना इज मच बेटर, बिकॉज आपका सारा स्टडीज बहुत नैरो हो जाता है, तो आपका जो फ्रस्ट्रेटेड माइंडसेट होता है ना, वो थोड़ा सा एक स्ट्रीमलाइन हो जाता है, सेकेंड थिंग। थर्ड मुझे लगता है सर कि मिनिमम 8 आवर्स तो यू हैव टू गिव, मिनिमम यू एटर्स हैव इन टू, लाइफ, यस सर, एंड हाउ विल यू रेट ऑफलाइन क्लासेस इन गूगल ड्राइव? 10 out of 10 सर, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ, ऑनेस्टली आई नेवर फेस्ड एनी इशू, कभी भी ऑन द नहीं हुआ। टॉपिक्स इन डिटेल्स हर चीज, यस सर, मतलब ब्रिटिश तो आप ऐसे पढ़ाते हैं सर कि आप याद करा देते हैं, डेट्स हो गया, क्लास ऑथर हो गया, बुक्स हो गया, वो तो एक याद ही हो जाता है सर, और थ्योरीज में आपका अप्रोच जो था सर बहुत ही स्टोरी टेलिंग टाइप का अप्रोच था, यू आर नॉट जस्ट टेलिंग अस द ऑथर्स एंड देयर कंसेप्ट्स, यू आर गोइंग इन टू डिटेल, आप अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से स्टोरी टेलिंग करके समझाते थे सर, जो कि अभी बहुत जरूरी है। मुझे ऐसा लग रहा है कि थ्योरी में और कल्चरल स्टडीज सब में सर अब थ्योरेटिकल को कंसेप्चुअल क्वेश्चन ही आते हैं, दे डोंट सबको आस्क फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन, सो सर वो बहुत बेनिफिशियल था, और पुराना वाला जो सर क्रिटिसिज्म ट्रेडिशनल रहता है वो भी आप याद ही करा देते हैं सर,
वो आपका जो मेथड था ना, ग्रेट एक्सप्रेशन, ग्रेट इमोशन वाला, थ्री ग्रेट पिलर्स, थॉट, कुछ भी भूल जाना, ये मत ग्रेट भूलना, ये तीन चीजें मत भूलना। सर, तो बहुत पार्ट्स, तो मुझे ऐसा लगता है सर 60 to 70% तो आप क्लास में याद करा देते हैं, फिर 30-40% हमको बैठ के खुद से थोड़ा बहुत पढ़ना पड़ता है, बाकी तो सो स्वीट ऑफ यू, एंड इट्स नॉट जस्ट एन ऑर्डिनरी इंटरव्यू, इट्स वेरी मच प्लीजिंग, एंड मेरी अभी मेमोरी का भी पार्ट हो गया, क्योंकि मैं घर से पहली बार कर रहा हूँ ये। नॉर्मली मैं अपने सारे काम बाहर छोड़ गया था, मम्मी कहती है कि जब घर आओ तो सिर्फ घर आओ, काम मत करो। तो अभी वो शी इज वेटिंग फॉर मी फॉर डिनर, एंड आई सेड नहीं, मैं एक बार एक बात करके आता हूँ, शी इज देयर एंड हैव माय डिनर। सो इट्स अ मेमोरेबल थिंग टू, एंड व्हाट आई प्रे इज दैट वी हैव वी सेट अगेन एंड टॉक फॉर आफ्टर JRF। उससे पहले हम एज अ टीचर स्टूडेंट पढ़ेंगे। अब सेलिब्रेट योर दिवाली एंड गेट बैक, रिज्यूम करो सर, वापस अपनी प्रिपरेशंस, और डिटेल लेक्चर्स आएंगे अभी, थ्योरी और कल्चर स्टडीज पे और डिटेल्स। अभी हमने क्या किया, जो हमारा करंट स्पीड चल रहा है, हमने मॉडर्न सॉल्ट ऑलमोस्ट वाइंड अप कर दिया, ऑलमोस्ट तीन राइटर्स को छोड़ दीजिए तो मॉडर्न खत्म है। तो मेरे पास पूरा नवंबर दिसंबर जनवरी 15 है, हम लोग लिंग्विस्टिक्स, कल्चर स्टडीज, थ्योरीज, क्रिटिसिज्म, प्लस इसके साथ जो लैंग्वेज स्टडीज है, डिजिटल ह्यूमैनिटीज, और इस बार गे लिटरेचर आए। तो मेरा अपना टारगेट है कि मैं इस पे जो पहले पढ़ाता था इसको दुगना पढ़ाऊँ, ताकि मेरे स्टूडेंट के पास ना क्वेश्चन ऐसा हो ही ना, उसको पेपर में कुछ ना आए। सो यू विल हैव एक्सेस ऑफ ऑल दोस थिंग्स, हिट द JRF। श्योर सर, आई विल ट्राई सर, वी गिव माई Yes, बेस्ट just give your best. सर, It is written, give your best. हमारा काम एक ही है, देखिए हम तो एक काम कर सकते हैं, we give our best. You already have proved it that you have guts, you have hardworking nature. So if the guidance is right and you just prepare all those things, things are going to happen. तो अभी you already have reached to that level. फिर भी अपने आप को पूछो कि मैंने कौन सा गलत किया क्वेश्चन, कौन सा एक क्वेश्चन था जो मुझे पॉइंट्स में ले गया, है ना? तो हमें उनको 10 गुना तैयार करना है, क्योंकि वी कांट अफोर्ड टू मिस दिस थिंग, इट्स अ फाइट। यस सर, डेफिनेटली तो अभी ये दिवाली वाला गैप पूरा लो, क्योंकि ये 6-7 दिन तो अच्छे से एंजॉय करो। गिव इट टाइम टू एवरीबॉडी, कम बैक, रिज्यूम स्टडीज आफ्टर दिवाली। ठीक डेफिनेटली सर, है डेफिनेटली, क्यू, मिलते हैं, फिर बात करते हैं, विल स्टे इन टच, मे गॉड ब्लेस यू। थैंक थैंक यू यू फॉर द सो मच सेशन, सर बात करने के लिए सर, थैंक यू वंस सो अगेन मच फॉर द सेशंस। सेशन।